आजकल सोशल मीडिया पर हर तरफ एक ही नारा गूंज रहा है, आई लव मोहम्मद। लेकिन क्या आप जानते हैं इसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो इसकी शुरुआत यूपी के कानपुर के सैयद नगर इलाके से हुई थी, जहाँ कुछ मुस्लिम युवाओं ने एक बड़ा बोर्ड लगाया जिस पर लिखा था आई लव मोहम्मद। उनका मकसद बस इतना था कि वो अपने नबी से मोहब्बत का इजहार कर सकें। लेकिन कुछ हिंदू संगठनों ने इसका विरोध किया और कहा कि ये इलाका संवेदनशील है, माहौल बिगड़ सकता है। जिसके बाद रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस ने तुरंत कार्रवाई की, बोर्ड हटाया और 25 लोगों पर एफआईआर दर्ज कर दी। लेकिन यहीं से कहानी पलट गई। जैसे ही बोर्ड गिरा, सोशल मीडिया पर आई लव मोहम्मद हैशटैग पूरे भारत में आग की तरह ट्रेंड करने लगा। अब सवाल ये है कि क्या अपने नबी से मोहब्बत का इजहार करना कोई गुनाह है? कमेंट करके अपना जवाब जरूर दें।